दोस्तों एंड तक देखिए कि किस प्रजाति की खांसी है। बहुत डॉक्टर साहब डॉक्टर भी कैसे खांस परेशान रहा है। है। ओ ओ देखा डॉक्टर साहब, ऐसे ही खांसता रहता है देखिए दिन डॉक्टर भर। साहब क्या इसका करते खांसी हैं। किसी तरह से ठीक कर दीजिए। अबे तू टेंशन मत ले, आज साले को इंजेक्शन ऐसा लगाना इंजेक्शन पड़ेगा। लगाऊंगा कि जिंदगी भर के लिए खांसी चला जाएगा। एंड तक देखिए कि इसका दोस्तों पैर पकड़ो। लाइक सब्सक्राइब कीजिएगा। ओ कौन साला तुमको सी पता खांसी था है। इतना खतरनाक खांसी है तो इसको बंद कर रखना चाहिए था। डॉक्टर भी परेशान हो चुके हैं। और अभी तो रुको, डॉक्टर साहब क्लाइमैक्स अभी चुपचाप लग बाकी रही है। एंड तक देखिएगा।